क्या बोलो? मैंने आपको बोला कि एक साइड हो गए। ऐसे बोला? मैंने ये झूठ बोल रहे हैं ना ये पब्लिक को सभी झूठ बोल रहे हैं। कर रहा हूँ ना। देखो ये देखिए आपके सामने आपने देखा था किसी बात कर रही है। अभी और बोलेंगे तो और भी बोलूंगा, तेज बोलूंगा, लेकिन मैं गाली नहीं दे रहा, ग्लोच नहीं कर रहा मैं कोई। आप कैसे भी बात करोगे? गाली गलौज का मतलब एक वर्ड बताओ कैसे बात कर रहे हैं? आप मैं देख रहे हो? पूछना चाह रहा हूँ आपसे कि कैसे बात करोगे? बोला तमीज से बात करें। ये जा रही है कि वो लेडीज उसका फायदा ले रहा है। आप जेंट्स हो, आप उसका फायदा उठा रहे हो। ये समझाना चाह रहा हूँ आप जेंट्स हो, आप उसका फायदा नहीं उठा रहे हो। ये चोरियां ये